गाड़ी में एक कॉमन प्रॉब्लम, जब भी आप हाईवे पे चल रहे हो तो आपने नोटिस किया होगा कुछ गाड़ियों में कट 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 की आवाज़ आती है चलते हुए। वो गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं होती, वो गाड़ी के जो टायर्स के जो गैप्स होते हैं इनके बीच में इस टाइप से कुछ कंकड़ फंस जाते हैं। वो आवाज़ उन कंकड़ की होती है, जिससे आपको व्हील अलाइनमेंट की प्रॉब्लम आ सकती है। एक्चुअल में व्हील आउट नहीं होता, वो होता है इनके कारण, पत्थरों के कारण। जो पत्थर इसके अंदर ज़्यादा फंस जाते हैं तब आपको स्टीयरिंग के अंदर आपको वाइब्रेशन फील होता है। इसलिए आप इसको टाइम टू टाइम चेक करते रहें। ये कंकड़, छोटे मोटे कंकड़ होते हैं, उसे निकालते रहें और मेक श्योर कि इसे अपनी गाड़ी की चाबी से निकालने की कोशिश ना करें, वरना आपकी गाड़ी की चाबी जल्दी ख़राब होएगी या फिर टूटने के चांस रहते हैं। तो आप छोटा कोई स्क्रू ड्राइवर वगैरह ऐसी चीज़ अपने साथ में रखें। जब भी फ्री हो, जब भी कहीं रुकें तो इसके बीच में ज़रूर चेक कर लें। और कोई अगर मोटा पत्थर इसके अंदर फंसा हुआ है तो यहाँ पे आपके टायर की फ्रेम बॉडी के अंदर पंचर भी कर सकता है।